दोस्तों आपने सीमेंट से बनी बहुत सारी चीज देखी होगी, लेकिन ये आदमी सीमेंट की मदद से कुछ ऐसा चीज बनाता है जिसको देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। ये लोग एक छोटा सा गड्ढा बना लेते हैं, उसमें ढेर सारे कंकर पत्थर बिछा देते हैं, फिर इसके बाद ढेर सारे ईंटों बिछा देते हैं और एक गोल दीवार बना लेते हैं। दोस्तों आज बिल्कुल ही नई चीज बनने वाली है। आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा ये चीज। शुरू में तो आपको भी अच्छा नहीं लग रहा होगा, लेकिन लास्ट में ये आदमी कुछ ऐसा बना देता है जिसे देखकर हमारे भी होश उड़ गए थे। वैसे आप भी कुछ देर रुक जाओ, आपको भी समझ में आ जाएगा कि ये लड़का क्या बना रहा है। वैसे आपको क्या लगता है ये लड़का क्या बना रहा है? नहीं पता, चलिए हम ही बता देते हैं। लेकिन उससे पहले मुझे अपना छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। कर दो लाइक और सब्सक्राइब के थोड़ी ना पैसे लगते हैं। दोस्तों ये आदमी अपने टैलेंट से बहुत ही सुंदर फाउंटेन बना देता है जो देखने में काफी ज्यादा अमेजिंग लगता है।